नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर सुनील जीवन ज्योति क्लिनिक अमृतसर पंजाब से है। हमारे यहाँ जीवन ज्योति क्लिनिक में आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा पुरानी एलर्जी, खांसी, रेशा, बलगम, नज़ला जुकाम, छींके आना, दमा की समस्या का पक्का इलाज किया जाता है। हमारी आयुर्वेदिक चिकित्सा प्रणाली में पुरानी खांसी, नज़ला, जुकाम, रेशा, बलगम, छींके आना की समस्या का सफल इलाज उपलब्ध है। हमारी आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा पुरानी खांसी, नज़ला, जुकाम, रेशा, बलगम, छींके आना, दमा की समस्या भी बिल्कुल ठीक हो जाती है तथा दोबारा नहीं होती। हमारी आयुर्वेदिक दवाइयों का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। अब आप ऑनलाइन द्वारा भी घर बैठे दवा प्राप्त कर सकते हैं। मेरा पता जीवन ज्योति क्लिनिक 751 हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी, रंजीत एवेन्यू, अमृतसर, पंजाब। मोबाइल 8968904612। धन्यवाद।